अस्सलाम वालेकुम। तो हेलो गाइस, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज के व्लॉग इधर से शुरू करते हैं। जल्दी से जाकर चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो। और आज मैं जा रहा हूँ पोल्ट्री फार्म, मियाँ वहाँ पोल्ट्री फार्म। तो रास्ते में रुका हूँ पैनी चौक के, तो जूजा पी रहे हैं मौसमी का, तो जाते हैं फिर। और अपने वाला साहब के साथ मैं जा रहा हूँ। तो मियाँ वहाँ पोल्ट्री फार्म है, तो अब हम जा रहे हैं अंदर को। मिलते हैं फिर आपको उधर जाके। देखें, मैंने हेलमेट शलमेट पहन लिया, पुलिस वगैरह होती है इधर, तो फिर रोक लेती है। तो हम जा रहे हैं। देखे अब्बू आगे मेरे और पीछे पीछे मैं जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे रास्ता नहीं ना पता, इसलिए। ये देखें, अब हम आ गए हैं। ये ज़मीनें वगैरह के रास्ते में आ रही है। रास्ता काफ़ी ख़राब है। ये फैक्ट्री है अंदर फार्म के पीछे। तो ये फार्म है, ये देखें। और वो सामने है, मैं आपको दिखाता हूँ, वहाँ ज़्यादा मुर्गी हैं, तो दिखाता हूँ मैं आपको उधर। तो इसके पिछली साइड पे है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें माशाल्लाह कितनी चूज़ें हैं। देसी है फार्म में, माल कुछ नहीं है, देसी मुर्गी और मुर्गी हैं, मुर्गे सब है। तो ये देखें, तो हम लेते हैं फिर हम भी मिलते हैं फिर आपको। माल वैसे माशाल्लाह बहुत ज़्यादा है। मिलते हैं फिर आपको। तो माल वगैरह पैक हो गया है। ये देखें, ये वहाँ पर भाई, तो बाइक पे रख ली हैं। ये देखें बाइक रेडी हो गई है मेरी। तो हम निकलते हैं। ये देखें अब्बू की बाइक है, वो मेरी बाइक है। तो चलते हैं फिर बाहर को। मुर्गे वगैरह रख लिए हैं, तो मिलते हैं फिर आपको रास्ते में। ये देखें मैं घर को जा रहा हूँ, पैक वगैरह कर लिया। ये देखें मैं रास्ते में हूँ, पीछे माल है मेरा। ये देखें, मिलते हैं। ये बाकी मैंने फीड रखी है। देखें मुर्गियाँ पीछे मेरी। तो मैं बाइक चला रहा हूँ। ये देखें गांव आ गए हैं। ये अंदर को रास्ता जाता है मेरे घर की तरफ, यहाँ जल्दी चला जाते हैं, तो इसलिए मैं इधर को उधार लिया। तो हम जा रहे हैं रास्ते में। BRB देखें, BRB का सुआ है, छोटा सुआ है। रास्ते में आते हैं। ये फसलें वगैरह काट लिया, चूनियाँ वगैरह ना, चावल। तो बहुत मज़ा आया रास्ते में, थकावट हो गई। घर जाके मिलते हैं। तो घर आ गए हैं। मतीन और कासिम क्रिकेट खेल रहे हैं। आ गए हैं। ये देखें मतीन क्रिकेट खेल रहा है। ये देखें, ये वाह क्या शॉट है। मुर्गियाँ वगैरह उतार के मिलते हैं। मुर्गियाँ वगैरह उतार के अंदर मैंने रख दी है। तो ये देखें फीड और पानी वगैरह मैंने रख दिया, खाएंगी। और माशाल्लाह 50 चूचे हैं, तो उनमें से बस एक मरी है। बहुत अफसोस हुआ मुझे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में। ओका फिर।